का राज लैक्स आती है ना, कौन करती है? ऐश्वर्या राय। और क्या क्या वो क्या बोलती है? मेरे सुंदरी का राज लैक्स। थोड़ा सा आप भी दिमाग दे रखा भगवान, सोच लो, अगर सौंदर्य का राज लैक्स होता तो कोई भारत में खड़ा होता? और भारत की छोड़ा, दक्षिण अफ्रीका वाला वेस्ट इंडीज वाला पूरी कंपनी को खरीद लिया। लेकिन ये बात वो क्यों बोल रही है? क्योंकि उसको ये बात बोलने के लाखों नहीं करोड़ों में मिलते हैं। और आपकी नॉलेज के लिए उसके कुत्ते भी नहीं नाचते। सिर्फ क्यों बोल रही है कि ये बात बोलने के करोड़ मिलते हैं और वो पैसा कंपनी देती है उसको, लेकिन वो पैसा है किसका? अपना है। तो 2 रुपये बढ़ा देंगे उसको। और इस ऐड की वजह से ये 80 पैसे का बासी पानी कोल्ड ड्रिंक 10 रुपए मिलता है। मैं 10 रुपये की बात कर रहा हूँ ऐड की वजह से। और ऐड कौन करता है? कोई भी फिल्म स्टार, क्रिकेट स्टार, अभिनेता, अभिनेत्री, हम लोग थोड़ी करते हैं। वो पैसा लेते हैं, टीवी चलवा देता है, पढ़ता है। तो अब कहने का क्या था? कार्बोनेट सोप अब चेक कितना देते हैं? हाँ, कार्बोनिक पशुओं के नहाने के लिए और बात ही बात होता है हमारे नहाने के लिए। लेकिन दुर्भाग्य है 5% लोग भी नहीं करते। और ये नहीं है कि बाजार में नहीं आते, बाजार में बाथरूम में आते हैं। जो पीएस है वो बाथरूम में चेक करना कहता है। डव में क्वालिटी कार्बोनिक आती है, टॉयलेट भी और बाथरूम बार भी। मेडिमैक्स बाथरूम बार है, लेकिन हम क्यों नहीं यूज करते? वो क्योंकि 75 ग्राम का 40 रुपये का आता है कम से कम, थोड़ा महंगा। अब इसलिए आपको थोड़ा ध्यान और जाता हूँ। अभी यहाँ बैठे हुए 12-13 लोग हम हैं, आप ध्यान दो। कभी आपको या आपके परिवार में या आपके मोहल्ले में कभी किसी को शक्कर की एलर्जी हुई, खाद एलर्जी, आप डॉक्टर के पास जाते हैं। डॉक्टर मेडिसिन देता है। मेडिसिन देने के बाद डॉक्टर एक बात बोलता है, आपको बाजार के साबुन सबूत यूज होता है सर। वो कितनी बड़ी बात बोला आपने, कभी सोचा? बोलता है आपको बाजार के साबुन यूज नहीं करनी। यानी कि डॉक्टर को यह विश्वास है कि बाजार में कोई ढंग का साबुन है। फिर हम बोलते हैं कि डॉक्टर साहब साबुन के बगैर तो नहीं आ सकता। फिर वो रेफर करता है कोई भी नीम का मेडिकेटेड मेडिमैक्स वगैरह, यानी कि बाथरूम वाला। क्यों? सोप है उनमें क्या था? कास्टिक। अगर हम एलर्जी में लगाएंगे तो एलर्जी बढ़ेगी घटने की बजाय। डॉक्टर की बात होता है या तो लगाना नहीं है, तो लगाना है तो ये लगाना है, दोनों पे करेगा वो क्या आयुर्वेद होता है ना सर। तो भैया पहले ही हमारा ही साबुन है, ये है बाथिंग बार एलोवेरा। अब वैसे नहाएंगे पहले ही तो संभावना क्या होगी एलर्जी की। आपने कभी देखा हो और सभी क्या खाते हैं? आप नहाते ना लक्ष्य आप किसी से, तो थोड़ी देर बाद आप ऐसे करेंगे ना इस पे, तो थोड़ी स्पेस भी आती है, इसमें नहीं होगी। तो साथ में इन साबुन का क्या होता है? पशुओं की चर्बी होती है। टीएफएम आप पूरे शो लिखा होगा ना, व्हाइट पत्थर पर ना, टीएफएम टोटल फैट देख लेना वसा। और अपने में कोई भी चर्बी नहीं, अपने इसमें नहीं, किसी भी प्रोडक्ट में कोई भी पशुओं का कोई भी दूध नहीं। यहाँ तक कि अपनी कंपनी का जो R&D होता है ना, रिसर्च एंड डेवलपमेंट सेंटर R&D होता है, वो प्रोडक्ट है पशुओं पे नहीं होता। तब कंपनी करती है पशुओं पे रिसर्च करती है, पशुओं पे यूज करती है, अपना डायरेक्ट ह्यूमन पे होता है। ये गहरी बात थोड़ी सी ह्यूमन पे होता है, ये बहुत बड़ी बात है। अपना खुद का R&D है, अपनी कंपनी खुद की फैक्ट्री है हरिद्वार में, आप जाकर देखते हो। अपना आप गूगल पे डालो, अपना एशिया का सबसे बड़ा वेयर हाउस है आईटी कंपनी का, सबसे बड़ा वेयर हाउस। कहने का मतलब ये क्या है? बाथिंग बार। और इसका एमआरपी क्या है? 42 रुपीज और अपने को 35 का मिलेगा बाथिंग बार। अब तो लोग बोलते हैं ना सर महंगा है, मानता हूँ। आप बाथिंग बार की बात करो, मेरा चैलेंज है बाजार में से 75 ग्राम का बाथिंग बार लेके आओ ना। टॉयलेट सोप की आप तुलना टॉयलेट सोप से करें, बाथिंग बार होगा बाजार में बाथिंग बार आती है, मैं बता रहा हूँ उसका रेट देखो एक बार, उनसे सस्ता है। क्यों सस्ता है? क्योंकि अपनी इंडिया की कंपनी मैन्युफैक्चरिंग। दूसरा, इसकी कोई ऐड नहीं आती टीवी पे, आती कभी देखा आपने? आईएमसी की ऐड अखबार में, टीवी में, कहीं भी। यहाँ पे ऐड कौन करता है? आप और हम लोग पहले यूज करते हैं और फिर ऐड करते हैं। और कमाल की बात,
मैं आगे बात करूंगा। इसी प्रकार से एक बाथिंग बार है, अपने जितने साबुन है, साबुन और भी है, टोनर है, वो सारे मतलब सारे साबुन बाथिंग बार है। और बाजार में है 90% साबुन प्रोडक्ट्स होते हैं। ये तो आप, क्योंकि बनाने वाले को मेंशन करना पड़ेगा, लिखना पड़ेगा। जैसे आपने देखा होगा ना, बीड़ी की पैकिंग आती है, उसमें लिखा होता है ना कि बीड़ी पीना कैंसर का कारण है। फोटो भी आती है, सिगरेट भी आती है, दारू भी आती है, अब पियो तो पियो भी है। लेकिन इसी प्रकार से ये बातचीत बार है। अच्छा, एक प्रोडक्ट के बारे में और बात करूँगा सर, उसके बाद हम ये क्या पेस्ट, पेस्ट के बारे में बात करता हूँ। सभी लोग पेस्ट करते हैं ना, अच्छा ईमानदार से बताना, पेस्ट करते किस टाइम आप? सुबह उठते ही। वो एक बात कितने लोग करते हैं? सभी करते हैं। लेकिन आज से ठीक 7 साल पहले, मैं 7 साल क्या 6 साल पहले मैं भी करता था ऐसे। लेकिन जब मेरे को उसको नॉलेज मिली, उस कंपनी का जो मालिक है डॉक्टर सोबर्जी, उनकी ट्रेनिंग थी कसौली में, शिमला कसौली, वहाँ पे बताया था अगर आप पेस्ट और अगर इसकी जानकारी लेनी है तो आप यूट्यूब पर तो ऐसे मेरे पास राजू दीक्षित को सुन सकते हैं। अगर आप पेस्ट 24 घंटे में से एक टाइम करते हो तो सबसे अच्छा टाइम है शाम को खाना खाने के बाद। अगर एक टाइम करते हैं तो, और दोनों टाइम करते हैं तो सुबह ब्रेकफास्ट करने के बाद करो और एक शाम को। अब क्यों? आप शाम में खाना खाया, पेस्ट नहीं करोगे तो दांतों में अंदर रहेगा, मत थोड़े का चाहे अनाज का है, चाहे मिर्ची का है, इसका रहेगा। और कुछ लोग तो ऐसे शेर है, खाना खाया बस एक सोच के सो जाए, आप फिर सुबह उठ के उठेंगे, ठीक है। और कई बार कहता है बाबा रामदेव याद आता है कि यार रामदेव जी ने बताया था कि सुबह उठती जो अपने मुंह की लार जो होती है ना, तो आंखों में डाले अच्छी होती है। और शाम को कूड़ा किया ही नहीं, और सुबह ही अब लार डाल ली और फिर आंख में हो गया इन्फेक्शन, क्योंकि वो मिर्ची वगैरह को लगी हुई थी इन्फेक्शन। और फिर बोलते हैं खाने ने मेरे को खाना खिलाया। अब पूरी बात सुनी नहीं, वो लार अच्छी होती है, कोई शक नहीं इसमें, बहुत ही अमृत है वो। लेकिन शाम को पेस्ट किया हो तब, शाम को पेस्ट करो, खाना वाना दूध वगैरह पीने के बाद आप पेस्ट करना। सुबह उठ के आप खाली पेट पानी पीते हो ना, उसको चाय की तरह सिप कर सकते हो, जैसे सुबह करते हो। वो जो लार है ना बहुत बेहतरीन है, 7-8 घंटे जो लार बनी है ना आपकी पेट के लिए बहुत अच्छी है। आप आंखों में डाल सकते हो, बहुत कोई आपको दांत बना वहाँ लगा सकते हो। लेकिन कब है? जब शाम में पेस्ट किया, शाम से सोते लास्ट टाइम में पेस्ट करो, उस रोड के खाली पेट पानी पियो, फिर कुछ हल्का फिर खाना। हाँ, सुबह आप ब्रेकफास्ट के बाद फिर पियो। खाली पेट तो करना, बिल्कुल खाली पेट उठते ही करे थे, कई लोग चाय पीने पहले भी या चाय पिया, वो तो हमारा सबसे खतरनाक है। वो लार जो बनी है ना वो और बाहर फेंक दी। तो शाम को पेस्ट आप 2 टाइम करते हो 24 घंटे में, तो सुबह ब्रेकफास्ट करने के बाद फिर कुछ खाना पीना खा लिया, तो चाय मतलब कुछ भी जो भी कुछ फ्रूट खा लिया, कुछ भी खा लिया, फिर खाने वाले को लार अंदर चल जाएगी, फिर आप पेस्ट कर लो, कर सकते हैं। पहली बात ये होगी। दूसरी बात, आप जो भी पेस्ट करते हो, अमूमन कौन सी पेस्ट करते हो यहाँ पे? कौन सी पेस्ट आप लोग यूज करते हैं? कोलगेट, इतना बड़ा नाम शिबाज का, पेप्सोडेंट, क्लोजअप, ये ना कोलगेट ब्रांड है ना। और कमाल की बात, ये एड जो है टीवी की एड, ये हमारे दिमाग में इतनी सेट हो चुकी है कि हम लोग पढ़े लिखे होते हुए भी अनपढ़ वाले शब्द बोलते हैं कई बार। कैसे? मान लो फॉर एग्जाम्पल, मैं सुबह किसी ने फोन लाओ, भाई साहब क्या कर रहे हो, तो क्या बोलेगा? कोलगेट कर रहा हूँ। जब कर रहा हो पेप्सोडेंट, कोलगेट तो कोई ब्रांड का नाम है, पदार्थ का नाम है, पदार्थ का नाम तो टूथपेस्ट है। आजकल तो इतने लोग भी हो गए हैं, अगर खेत में घूमने गए हुए ना, नीम की भी कर रहे हैं, तो फोन करते क्या कर रहे हो? कोलगेट ऐड है ना, वो टीवी पर वाला की ऐड का प्रभाव है। मैंने कहने का क्या है, ब्रांड है। और आपकी नॉलेज के लिए उसका कोलगेट बोलते हो ना, अब कोलगेट में ध्यान से जाके पढ़ना, और किसी के पास आस पास हो पास में ले जाना, मैं दिखाऊंगा और आप पढ़ लेना। उस पर डायरेक्शन लिखी मिलती है, डायरेक्शन बिल्कुल छोटे अक्षरों में, बारीक अक्षरों में कि 6 ईयर चिल्ड्रन आर नॉट अलाउड, 6 साल से कम उम्र का बच्चा यूज न करे, डू नो स्लो पॉइजन। ये मैं नहीं कह रहा, ये आपकी कोलगेट पे लिखा हुआ है, आपकी पेप्सोडेंट पे लिखा हुआ है, आपकी क्लोजअप पे लिखा हुआ है। यानी कि 6 साल से कम उम्र का बच्चा यूज न करे। क्यों भैया?
सुप्रतन लिखेगा उस पे। क्यों? क्योंकि बच्चा जो होता है वो करता कम है, निकलता ज्यादा है। और उसके अंदर क्या है? उसके अंदर है पीपीएम, फ्लोराइड। और कितना पता आपको? 1000 पीपीएम। और आपकी नॉलेज के लिए गूगल आपके पास है, गूगल पे डालना 1000 पीपीएम के क्या क्या साइड इफेक्ट कैंसर का भी कारक है। इसलिए काफी बार अखबार में भी आ चुका है, टीवी में भी आ चुका है कि कोलगेट को कैंसर का कारक है। अब बच्चे से क्यों लिखा होता है? क्योंकि बच्चे की जो बॉडी होती है वो सेंसिटिव होती है, वो निकलता ज्यादा है, करता कम है, तो सह नहीं कर पाता। और हम कितना ज्यादा खा ही रहे हैं, इसलिए वो लिखा होता है। और ये बताया गया है कि 100 ग्राम की कोलगेट एक छोटे बच्चे को खिलाया जाए ना तो